इस वक्त हम राजा रघुवंशी के घर पे मौजूद हैं और आज राजा के 13वीं का कार्यक्रम है। उनके पिता अशोक रघुवंशी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। सीधे उन्हीं से बातचीत करते हैं। आज बेटे के 13वीं का कार्यक्रम है, कितना याद कर रहे हैं अपने बेटे को? मैं मेरे बच्चे को बहुत मिस कर रहा हूँ। वो मुझे उम्मीद जो मैंने करी थी कि मेरे बच्चे से शादी करूँ, उनका पोता पोती का दादा बनूँ, तो वो उम्मीद ही ख़त्म हो गई। उस हत्यारा ने जो करा उसको आपातकाल की सजा सुनना चाहिए। मौत से कुछ नहीं होगा, काला पानी सजा होना चाहिए। ऐसे फांसी तो उसको छूटने के बाद फिर वो हरकत करेगी, उसके निगाह में पूरा कौन कहाँ है, और फिर वापस मर्डर करना चालू कर देगी। अभी 25 साल की है, बाद में 40 की हो जाएगी, 45 की हो जाएगी, फिर छूट के आएगी। छूटे आएंगे फिर उसका वो कारनामे चालू हो जाएंगे। परिवार क्या उसके परिवार के लोग आज यहाँ पर आए हैं शामिल? उनका भाई आया गोविंद और उनके मामा आए यहाँ पर। क्या मामा यहाँ पर आया, मीडिया को देख के वो बाहर खड़े हुए हैं। उस परिवार के लिए क्या कहेंगे? वो खड़े हुआ है। उस परिवार के लिए क्या कहेंगे? परिवार से कहूँगा, ऐसी लड़के को तो पापा को भी सब मालूम होगा, माँ को मालूम होगा, पूरे परिवार को मालूम होगा। संस्कार देना चाहिए। क्या किसी के परिवार को उजाड़ना अच्छी बात नहीं है। इस हिसाब से कौन किसी भी लेडी से भरोसा करेगा? ये हर आदमी डर रहा ना कि मार डालेंगे। इंदौर को कलंकित किया, ये लोगों को कलंक कर दिया, पूरे ऑल इंडिया में कलंक हो गई। वो एक हत्यारा ने उस सोनम ने पूरे इंदौर का सिर झुका दिया, संसार कर दिया इंदौर को। इंदौर का बहुत संसार कर दिया, पूरा देखो संसार कर दिया उनने। गद्दार है आपने कहा उनका परिवार? हाँ मानते हैं? मानता हूँ। क्या है? पीठ पीछे छुरा घोंपते हैं, सामने अच्छी बात करते, अच्छे बोलते, अच्छे चाहते हैं, ताकि सामने वो शक ना हो। राजा क्या कहेंगे? राजा को कितना याद करते हैं? आपने कहा था कि एक भी दिन में रात में मुझे नींद नहीं आती है, कभी 3 बजे नींद खुल जाती है, कभी 2 बजे। आज भी मैं 3:30 में नींद खुल गई, उसके बाद मैं सोया नहीं है। कहीं से कहीं आती है, पापा मैं आ गया हूँ। राजा की आवाज़ सुनाई देती है आपको? आवाज़ आती है, बस पलंग पड़ा रहता हूँ कि कहाँ मैंने शादी कर दी है, इससे हत्यारे के वहाँ पे। तो आज मेरा बेटा मेरे पास ही नहीं है। इसके आखिर में क्या बोलो? उसको उसे पाताल, वो कौन सा कहते हैं, वो क्या पाताल, काला पानी सजा मिलना चाहिए। फांसी से कुछ नहीं होगा। फांसी तो माफ़ करके फिर वो कोर्ट कचहरी करके फिर आ जाएगी, मगर फिर वो हत्या करना चालू कर देगी। वो किसी दूसरे राजा की हत्या करेगी, ऐसा कहना? हाँ, वो तो फिर दूसरे को टारगेट बनाएगी ना, टारगेट बनाएगी वो। सोनम की निशानी इस घर में है कुछ की? आप सब कुछ आपने? मैंने सब निकाल के फेंक दिया बाहर। ऐसे हत्यारे की चीज़ रख के क्या करूँगा? बस देखिए, इस वक्त हम उनके घर पे मौजूद हैं। घर के लोगों ने सोनम की एक निशानी मिटा दी है और परिवार के जो लोग हैं, आज 13वीं का कार्यक्रम है और पिता अपने बेटों को याद करते हुए भावुक हो गए। वीडियो जर्नलिस्ट डगलस साथ मिलते गुप्ता, न्यूज़ 18 इंदौर।